आज मैं आप लोगों से अपनी 2 मिनट स्नैक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और हाँ, एस्थेटिक्स की उम्मीद मत रखना मुझसे। बहुत ज़्यादा तेज़ भूख लग रही थी, शाम के 7 बज रहे थे और बिल्कुल भी डिनर तक का वेट करने की ताकत नहीं थी। तो मैंने फ्रिज खोला, देखा थोड़ा-सा ब्रेड था, थोड़ा-सा ब्रेड आई मीन ऐसे 2 ब्रेड के स्लाइसेस थे और थोड़ा-सा आलू था। मम्मी हमेशा ऐसे बॉइल्ड आलू रख देती है फ्रिज में क्योंकि उनको पता है उनके बच्चे बहुत चटोरे हैं। फिर बन ब्रेड में बटर लगाए, उसके बाद आलू और अनियन को साथ में डाले ताकि क्रंच रहे अच्छा-सा। उसमें फिर बहुत सारे मसाले डाले, जो भी मसाले दिख जाए ना आपको डाल देना। अच्छे से उसको 5 मिनट तक भूनना। उसके बाद जो भी सॉसेस आपके पास वो लगा लो। हमारे पास इस वक्त सिर्फ केचप था और रेड चिली सॉस था। रेड चिली सॉस अगर डालती तो मेरा भाई मुझे खा जाता। आपको और जो भी वेजीज पसंद आप सब डाल सकते हो। थोड़ा सा चाउमीन बचा था सुबह का, वो भी खाया एंड इट वाज यम्मी स्नैक। पेट भर के मजा आ गया।